दोस्तों आज हमने मशीन को पूरा सफाई कर दिया है। देखिए जो भी थोड़ा बहुत डस्ट लगा था पूरा साफ़ा कर दिए, मशीन पूरा क्लीन कर दिए हैं। तो देख रहे हैं आप कितना अच्छा लग रहा है मशीन को सफाई करने में। जहाँ भाई इंसान का हाथ लग जाता है तो वहाँ तो अच्छा लगता ही है। अरे देखिए कितना अच्छे से मशीन को हमने धुल दिया है। वीडियो में देख रहे हैं।